خصوصاً على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم الصفر لبئس ما كانوا يصنعون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وسلم. الله سبحانه وتعالى ذو إحسان ہے کہ اس بابرکت اور خوبصورت مجلس میں ہم سب یہاں پر جمع ہیں. سب سے پہلے نہایت ہی مبارکباد کے مستحق ہیں ہمارے آج کے تمام حضرات، بالخصوص ہمارے سرپرست اور خاندان کے بزرگ حضرت اقدس مولانا مقصود احمد العباسی صاحب کا مبارکباد ہوں اور ان کے تمام صاحبزاد جان جنہوں نے اس خوبصورت مجلس کو منعقد کیا. اللہ پاک اس مجلس میں، اس مقام میں، اس محنت میں مزید برکتیں نصیب فرمائیں. آپ حضرات کے سامنے مختلف اوقات میں ان طلبا نے اپنی اپنی صلاحیتوں کا اظہار کیا. جو کچھ انہوں نے اپنے اساتذہ سے سیکھا وہ آپ حضرات کے سامنے پیش کیے. چند لمحے قبل طلبا نے سیرت طیبہ اور اسوہ حسنہ سے متعلق آپس میں مکالمہ بھی کیا. اس سے بڑھ کر معاشرے میں ایک عالم کا کردار اور کیسے واضح ہو سکتا ہے؟ یہ محنت آج اگر ان بچوں پر ہوئی ہے اور بغیر کسی دنیاوی مقصد کے ہوئے، بغیر دنیا کی لالچ کے ہوئے، بغیر دنیا کی کمائی ہوئے ہوئے، آج میرے عزیز و دوستو بزرگوں، آپ دنیا کا کوئی چھوٹا سا کام بغیر معاوضے کے کر کے دکھا دیں تو آپ کا مان لیا جائے. آپ اگر کسی کام سے کسی ادارے میں چلے جائیں، کسی دفتر میں چلے جائیں، کسی جگہ چلے جائیں، آپ کو آپ کی ضرورت کا ایک کاغذ بھی اگر ملے گا، پہلے کہا جائے گا آپ اس کی پیمنٹ کر دیں، آپ اس کا واؤچر کر دیں، آپ بینک کی لائن میں لگ کر اس کا چالان کر دیں. آج ہمارے اصلی تعلیمی اداروں کے اندر، اسکول، کالج اور یونیورسٹیز میں اور کوچنگ سینٹرز میں جو فیس اور معاوضہ وصول ہوتا ہے، شاید میں اور آپ ذہنی طور پہ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. یہ اس ملک اور اس معاشرے میں ایک عالم ہے. یقین کریں کہ جس نے ہمارے بچوں کو، ان کے ایمان کو، ان کے اسلام کو، ان کے اخلاق کو محفوظ کر کے رکھا ہوا، ورنہ آج ہر چیز کی یہ قیمت ہو گئی. آپ حیران ہوں گے کہ جو حضرات حج اور عمرے پر جاتے ہیں، اللہ پاک سب کو وہاں کی حاضری بار بار نصیب کرنا، تو حج پر جانے والے حضرات کی ایک خواہش ہوتی ہے کہ بھائی ہم پہلے حج کی تربیت دیں. مختلف جگہوں پر جہاں بھی اپنی انوکھی ہوگی حج کی تربیتی نشستیں ہوئی کہ اس مقدس اور مبارک مکان اور مقام پر جانے سے پہلے ایک مسلمان سیکھ کر جائے کہ مجھے کعبۃ اللہ کا طواف کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے، سعی کرنی ہے تو کیسے کرنی ہے، مشاعر حج کیا ہے، منا، عرفات، مزدلفہ اس کو کہتے ہیں، حج کے فرائض کیا، واجبات کیا، ممنوعات کیا، یہ ساری چیزیں مسلمان سیکھے گا تو اس کے لاکھوں روپئے جو اس نے خرچ کیے حج پر وہ محفوظ ہوں گے.
तो अल्लाह का शुक्र है कि उलमा ने एक पहले से ही माहौल बनाया, मुख्तलिफ मसाजिद में हज की तरबियती मजालिस होती है। मुझे जो मालूम आप हजरात से ऐसे करते हैं होंगे कि हमारे यहाँ हमारे मुताबिकीन में कुछ अखबार हैं जिनका मुस्तफी अपना एक हज ग्रुप है, वो हर साल बड़ी तादाद में हजाज इकराम को अपने साथ ले जाते हैं। तो हमारे यहाँ के अलहमदिल्ला मस्जिद में इन बुजुर्गों की सरपरस्ती में, अकाबिर की सरपरस्ती में हर साल हज की तरबियती मजालिस होती है। तो उन्होंने मुझसे रब्ता किया और फरमाया कि हमारी ख्वाहिश है कि हमारा जो हज ग्रुप जा रहा है तो आप जो नशिस्तें मजालिस प्रोजेक्टर पे मस्जिद में पढ़ाते हैं हमारे ग्रुप को आप वो पढ़ा दें, और चूंकि हमारे पास वक्त कम है तो एक दिन में यानी चार घंटे देकर मुसलसल आप पूरे कर और कपड़े का पूरे सफर का बनी का मुनवरा हाजिरी सब चीज़ें एक मजलिस में हो जाए। चूंकि ये बात कहने वाले वो थे कि जिनसे हमारा कुछ तरमुज यानी शागिर्दी का रिश्ता नहीं था, असली तालीमी शागिर्दी का रिश्ता, तो जाहिर सी बात है अगर उस्ताद का हुक्म आए तो शागिर्द इनकार तो नहीं कर सकते। हमने कहा कि बिल्कुल हाजिर है, जब आप फरमाए तो इंशाल्लाह किसी भी एक दिन के चार घंटे आपको दे देंगे और जज इकराम को इंशाल्लाह तरबियती मजलिस मुनाकिद हो जाएगी। ये बात तय हो गई, दिन तारीख सब तय हो गई। उस मजलिस से एक दिन पहले उन्होंने एक मैसेज भेजा मुझे, तो असल बात देखे मैंने आपसे ऐसे कर दिया। उन्होंने तो आपसे एक बात पूछनी थी कि आप जो क्लास कल पढ़ाएंगे चार घंटे उन्होंने स्कूल मकसद को इस पर प्रयास किया, उससे कहा कि आप इसकी क्या चार्जेस लेंगे। पहले मजहब में कहा कि हमारे चार्जेस बहुत ज्यादा है, वो आप नहीं दे सकेंगे। और फिर मैंने उनसे अर्ज किया कि तो हमारी सआदत और जिम्मेदारी है कि जो कुछ हमने अपने असातिज़ा से सीखा है और पढ़ा है तो हम अपने मुआशरे में वो बातें सही तरीके से मुंतकिल कर सकें। उनको बेइंतहा हैरानगी हुई इस बात पर कि आप चार घंटे की एक मजलिस पढ़ाएंगे और इसके कोई चार्जेस भी नहीं। ये एक मिसाल दी मैंने, ये जो आपके सामने खूबसूरत बच्चों की नशिस्त लगी हुई है, ये कतार लगी हुई है, और अभी आपके सामने बच्चों ने आकर किस खूबसूरत अंदाज में और बगैर किसी चीज़ को देखे हुए और रवानी के साथ उन्होंने सवालात के जो जवाबात दिए, उससे क्या हमें और हमारे इस माहौल और मुआशरे को ये अंदाज़ा अब भी नहीं हो सकता कि आलिम का मुआशरे में कितना बड़ा किरदार है? क्या अब भी इस कौम को ये बात समझाने की ज़रूरत है कि इस मुल्क की बुनियादों के अंदर एक आलिम रब्बानी की कितनी बड़ी मेहनत शामिल है? इसलिए मेरे मोहतरम दोस्तों, भाइयों और बुजुर्गों, सबसे ज्यादा आज बातिल और बातिल परस्त दुनिया की मेहनत यह है कि इस उम्मत को किसी भी तरीके से इनके उलमाए हक से काट दिया जाए, उनसे दूर कर दिया जाए, उनसे हट जाए, ये खुद ब खुद ये उम्मत गिर जाएगी नीचे की तरफ। और इस फिक्र के लिए वो मुख्तलिफ अंदाज और मुख्तलिफ तौर तरीके इख्तियार करते हैं। इसलिए शायर मशरिक अल्लामा इकबाल मरहूम ने कहा था, अफगानियों की गैरत दी का है ये इलाज। एक बात समझाने की कोशिश की उन्होंने, अल्लामा इकबाल तो बड़े आदमी हैं, अफगानियों की गैरत दी का है ये इलाज, मुल्ला को उनके कोह दमन से निकाल दो। ये कौम जो इतनी जफाकश और हर बातिल के सामने हम ठोक के खड़ी हो जाती है तो इसकी वजह क्या है? इसलिए कि इस कौम की बुनियाद के अंदर मुल्ला बैठा हुआ है, मौलवी और आलिम का एक किरदार बैठा हुआ है,
इसलिए मेरे अजीजों दोस्तों बुजुर्गों, कदर करनी चाहिए इन उलमा की, अपने इन बड़ों की, और ये हर आलिम की एक जिम्मेदारी है। बड़ी खुशनसीब मस्जिद होती है वो, और बड़े सआदतमंद होते हैं वो अहले मस्जिद जिनको अल्लाह पाक ऐसे इमाम दे दे, ऐसे आइम्मा दे दे जो सिर्फ अपने पांच वक्त की जिम्मेदारी पूरी ना करें। वरना तो इमाम तो हमारी नजर में वो है जो पांच वक्त आके मुझे नमाज पढ़ाए और फिर चला जाए, चाहे पीछे के दरवाजे से जाए या आगे से आए, बस पांच नमाजें हो जाए। और उसमें अगर इमाम साहब एक मिनट ताखीर से आए तो आधी मस्जिद खड़ी होकर घड़ी को देख रही होती। इसलिए कि हमारा जहन बन चुका है, सोच बन चुकी है कि आलिम और इमाम का किरदार महज मस्जिद में आकर मुझे पांच नमाजें पढ़ानी, बाकी जो दुनिया के जितने काम हैं, खुशी के है, गमी के है, निकाह है, शादी है, वलीमा है, अकीका है, मैयत है, ताजियत है, कारोबार है, मामलात है, ये सब चीजें तो मैं और आपने अपनी मर्जी से करनी। इसलिए ये उलमा की बड़ी मेहनत है आज कि उन्होंने बगैर किसी दुनिया की लालच के और बगैर किसी दुनिया के गर्ज के उन बच्चों पर मेहनत की जो आने वाले इस कौम का मुस्तकबिल है, कल है आपका। ये बच्चे अगर ये खेत तैयार हो गई, ये फसल पक गई और इसी दीनी जहन और सोच के साथ ये बच्चे बड़े हुए, आप खुद बताएं कि आपके इलाके का माहौल कितना खूबसूरत बनेगा। क्या घर घर के अंदर अल्लाह के पैगंबर का दीन नहीं पहुंचेगा, सुन्नतें जिंदा नहीं होंगी, नेक आमाल और इबादत और इखलाक के जज्बात पैदा नहीं होंगे। इसलिए एक आलिम का किरदार है, मस्जिद का मुआशरे की इस्लाह में किरदार है। मस्जिद को सिर्फ पांच वक्त का इबादत खाना न समझें। अल्लाह के पाक पैगंबर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को देखें। आप मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए, दो हलके लगे हुए, दो हलके बैठे हुए, एक में दीन सीखा और सिखाया जा रहा था, तालीम और ताल्लुम का हलका था, दूसरे में अल्लाह का जिक्र किया जा रहा था। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब तशरीफ लाए, दोनों हलके लगे हुए, दोनों को देखा, और हदीस पाक में मुख्तलिफ अल्फाज है, किला हुमा अला खैर या किला कुमा अला खैर, पर मैं दोनों खैर पर हैं, दोनों खैर वाले हलके हैं, जो इल्म सीख रहे हैं सिखा रहे हैं वो भी खैर पर है, जो जिक्र में लगे हुए हैं वो भी खैर पर है। लेकिन खुद अल्लाह के पाक पैगंबर किस हलके में जाके बैठ गए? इल्म वाले हलके, इल्म वाले हलके में बैठ गए और फरमाया दोनों खैर पर है, लेकिन इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमा, अल्लाह ने मुझे इस उम्मत के लिए मुअल्लिम दीन सिखाने वाला बनाकर भेजा है। इसी मस्जिद नबवी के अंदर, इसी मस्जिद में इल्म का हलका भी लगा है, इसमें जिक्र का हलका भी लगा है, इसमें सहाबा इकराम की जिहाद की तश्कीलें भी हुई है, इसी में चंदा भी हुआ है, इसमें सहाबा और सहाबियात की फरियाद भी अल्लाह के पाक पैगंबर ने सुनी है। वो जिंदगी का कौन सा अमल और कौन सा काम था जो मस्जिद नबवी में नहीं हुआ और अल्लाह के पाक पैगंबर ने उसका फैसला न किया? इसलिए मेरे अजीजों दोस्तों बुजुर्गों, अर्ज करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना है कि मस्जिद हमारे लिए एक मरकज है, इस्लाह का इदारा है, हमारी मस्तूरात, हमारे बच्चों के
सही दीन और तरतीब पर चलने की एक मौसर और मुनासिब और आसान तरतीब की जगह है। अपना ताल्लुक मस्जिद से, इन उलमा से मजबूत करें दोस्तों, और अल्लाह का करोड़ हाँ शुक्र अदा करें कि इन उलमा ने हमारे इन बच्चों पर मेहनत की है, इनको दीन सिखाया है, इनको इस मुआशरे का एक खूबसूरत फर्द बनाने में वो आपसे कई कदम आगे हैं। आज की जो ये मजलिस लगी है और इतने सारे अकाबिर उलमा हजरात एक वक्त में आपके सामने बैठे हुए हैं, ये आसान काम है दोस्तों। हम तो आके बैठ गए, सबकी जियारत कर ली, सबके बयानात आप सुनेंगे, बीच बीच में तिलावत हमदोनाद और तलबा जो पढ़ेंगे आप सुनेंगे, लेकिन इस एक मजलिस के पहले इसको मुनाकिद करने के लिए एक आलिम कितनी मेहनत करता है इसको मैं और आप सोच भी नहीं सकते दोस्तों। तो इसलिए मुबारकबाद के मुस्तहिक है हमारे ये अहबाब कि जिन्होंने इन बच्चों पर मेहनत की, इनको तैयार किया, ये खूबसूरत गुलदस्ता बना और इन्होंने दीन की वो बातें सीखी कि जिसके मुहताज मैं और आप सब। और आप हजरात नहायत खुशनसीब हैं कि अल्लाह ने आपको ऐसी मस्जिद, ऐसे आइम्मा और ऐसा माहौल नसीब किया जो बग़ैर आपके कहे हुए, बग़ैर आपके तकाजे के, वो आपकी भी, आपकी औलाद की भी, आपकी नस्लों की इस्लाह की फ़िक्र कर रहे हैं। तो बहरहाल ये तकरीब बड़ी बाबरकत है और इसमें अल्लाह पाक बड़े बड़े फैसले फरमाते हैं खैर और रहमत के। जहाँ अल्लाह के दीन की बात हो, नेक लोग जमा हो, अल्लाह वालों की मुजालसत हो, ऐसी मजलिसों पर रहमतें उतरती हैं। तो दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं अपने इन हजरात को और अपने इन तमाम मोहतरम भाइयों को, हज़रत मौलाना ज़हूर अल अब्बासी साहब दामत बरकातहुम और इनके तमाम बरादरान जो इतनी मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह पाक इनकी इन मसाई जमीला को अपनी बारगाह आलिया में कबूल फरमाए और इस जगह को अल्लाह पाक पूरे आलम के लिए हिदायत का एक मरकज़ और सबब बनाए। हमारी यहाँ हाज़िरी को अल्लाह पाक कबूल फरमा कर हम सब के लिए बाईस खैर और निजात फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।